कैसा लग रहा है दोस्त लोग? आके कैसा लग रहा है? कभी नहीं भूलेगा ना, मत भूलो। मेरा नाम तमिलनाडु है। तमिलनाडु आया, मिस्टर तमिलनाडु आ रहे हैं यहाँ पे। ये मिशमी कोट पहन के मिस्टर तमिलनाडु आ रहे हैं। दोस्त अच्छा है ना? ये पसीना मामूली नहीं है। अच्छा तो ये लोग बहुत थक गए, हम तो कुछ नहीं थके। ये आर्मी के लिए रेडी कर रहे हैं। पूरा भाग रहे हैं पूरा। गाइस हम लोग का आखिरकार सक्सेसफुल होने वाला है। थोड़ा बहुत बोल नहीं देगा सक्सेसफुल है बोल के, उसके लिए वो घर देखा अभी वहाँ पर पहुँचने वाला है। तो मैं आप सबको व्यू दिखाऊंगी दूसरे वीडियो पे। अभी के लिए यही